दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ जानवरों के कुछ ऐसे मजेदार मोमेंट जिसे देखकर आप भी यही बोलोगे। आजकल पढ़ने का मन किसी को नहीं होता, पर देखो गाइस, यहाँ पर जो हमारा खरगोश महाराज है वो यहाँ पर किस तरह चश्मा पहनकर पढ़ाई कर रहा है। नेक्स्ट वीडियो में देखो गाइस, जैसे कि हम बचपन में अपनी बस में लाइन बनाकर जाया करते थे, उस प्रकार ये क्यूट क्यूट से डॉग्स इसी प्रकार बस में जा रहे हैं। और हमारी नेक्स्ट वीडियो में इंसान और कुत्ते के बीच में रेस लगती है और हमारा कुत्ता इतना तेज होता है कि वो अपना खाना तो खा ही लेता है और उसके पास वाले का भी खा लेता है।